चलो रख दो। अड्ढा गड्ढा ना आवे, मतलब नीचे का ना आवे पैंट, वैसा बनाइए कि जैसे कैमरा करे जाते थे। इसका कुछ डिस्काउंट कर दीजिए भैया, ये बेकार ही लगाएगा। पुश करते करते लगे। सेंटर का पैसा मोबाइल में लगा दी, कम बात है। 9 बजे का करते मोबाइल से कितना सीख लिया। पहले भी करते इसको पीछे मिलने मिलने से नहीं